दोस्तों एएस डिकॉर्स के एक नए वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए प्लीज़। तो देखिए यहाँ पे एक ठेकेदार ने बहुत बड़ी गलती कर दी है। ये देखिए यहाँ छज्जा निकाला ही नहीं, और निकाला तो देखिए नाम मात्र का। 6 इंची छज्जा कोई मतलब नहीं होता, इससे अच्छा इसको वॉल के अंदर ले लेता या छज्जा ही नहीं निकालता। यहाँ पे छज्जे की साइज़ जो है वो ठीक है, 1.5 से 2 फीट है लमसम, और वहाँ जाते जाते ये रैंच में बिल्डिंग होने के कारण छज्जे को कम कर दिया गया है। चाहता तो छज्जा निकाल लेता, पीछे सर्विस लेना है कोई दिक्कत नहीं होती, बट उसने ऐसा नहीं किया। वहीं ऊपर जब मकान मालिक ने उसको पकड़ा तो ये देख सकते हो पूरा छज्जा 2 फीट का दिया है एक समान।